My beautiful people, how are you all? I hope you guys are doing very well and I hope आप सबकी preparation बहुत अच्छी चल रही होगी. And if you are new to my channel, then please do not forget to subscribe my channel and please do like the videos. And आपको किसी भी टॉपिक पे या फिर आपको कोई भी डाउट है then please let me know in my comment section so that I can make a video to clear your doubts and all. So without any further delay, let's get into the video. Okay, so I went for the interview which was on 5th of September on at Siliguri Singalila Club. Okay, and the timing was 10:30 to 1:30. और जब मैं वहाँ पे पहुँची थी तो there were 80 to 90 girls present और 10:30 का टाइमिंग था but the interview was already started before the time as HR had already reached. और पहले जो दो मैम आती थी वो मैम नहीं थी उस वक्त. सो नए HR आए थे दोनों ही उस वक्त. आई डोंट नो देयर नेम्स. मैम आई बुलाई 10 लड़कियों को 10 लड़कियों को और उन्होंने अंदर बुला लिया और हम सब चले गए. लाइक समटाइम्स इन एन इंटरव्यू HR लोग क्या देखते हैं कि यू मस्ट कीप योर आंसर शॉर्ट एंड क्रिस्पी. मतलब लाइक उस वक्त वैसा नहीं चल रहा था. जो कैंडिडेट्स लंबा चौड़ा आंसर दे रहे थे उन्हें वो सेलेक्ट कर रहे थे. जो लोग शॉर्ट क्रिस्पी स्वीट ऐसे कह रहे थे उनको रिजेक्ट कर रहे थे. तो सबसे उन्होंने अलग अलग क्वेश्चंस पूछा. सबसे पहले एक लड़की से पूछा था व्हाट इज़ योर करियर ऑब्जेक्टिव. ऑब्वियसली आप कैबिन क्रू के इंटरव्यू में आए हैं देन योर करियर ऑब्जेक्टिव मस्ट बी टू बिकम अ कैबिन क्रू. और शायद ऑब्जेक्टिव हम सभी लोग अपने अपने रेज्यूमे में लिखते ही हैं लाइक यू नो ऑब्जेक्टिव और समरी. तो वही था. सबसे लाइक बारी बारी आया मुझसे पूछा टेल मी समथिंग अबाउट योर हॉबीज़. तो आई थिंक कि मैंने ना क्या गलती कर दिया कि लाइक लास्ट टाइम आई स्टार्टेड माई answer by greeting them like good morning ma'am and everyone, thank you so much for this question. but इस टाइम मैंने कहा कि लाइक गुड मॉर्निंग मैम. उस उसके बाद ही मैंने आंसर स्टार्ट कर दिया कि लाइक माय हॉबीज़ इज दिस. आई वॉन्ट से कि मैंने आंसर बुरा कहा था. मेरा आंसर आई थिंक अच्छा ही था. ओके लेट मी शेयर माय आंसर्स विथ यू. और मुझे उतना तो याद नहीं मैंने क्या क्या कहा था बट आई रिमेंबर अ बिट. गुड मॉर्निंग मैम. My hobbies is like I like doing such things which makes me active and also physically fit. I love traveling. I love to eat food and in my spare time I love to dance and also I love visiting hilly areas and in my free time I also make reels and all. I do vlogging. ऐसे मैंने छोटा क्या मैंने बोला था आई डोंट रिमेम्बर. तो उतने में उन्होंने कहा दो लड़कियां सेलेक्ट हुई थी. एक थी ऑलरेडी एक्सपीरियंस कैबिन क्रू. दूसरी थी जिसने उससे पूछा गया था टेल मी समथिंग अबाउट योर सेल्फ. आई वॉज होपफुली विशिंग कि लाइक ये क्वेश्चन मेरा में भी आ जाए इंट्रोडक्शन का यू नो. उन्होंने लंबा आंसर दिया. हर आंसर वॉज लाइक फॉर 5 to 6 minutes आई गेस. नहीं ये ज़्यादा हो गया. आई थिंक 2 to 3 minutes ऐसा. तो उतने में ही उन्होंने दो लड़कियों को सिलेक्ट किया और हमसे कहा कि ओके लेडीज़ यू ऑल कैन लीव फॉर द डे. सो दैट्स ऑल. दैट वाज माय इंटरव्यू एक्सपीरियंस. आई डोंट नो यार कब होगी सिलेक्शन. आई एम ईगरली वेटिंग यू नो. ऐसा लगता है कि लाइक जब भी मैं यहाँ तक कि प्लेन देखती हूँ ना ऊपर से आई स्टार्ट इमेजिनिंग कि लाइक कब मैं उस फ्लाइट में होंगी कब मैं फ़्लाइट ऑपरेट करूँगी. maybe the better is coming so let's hope for the best. And yes इतना ही था मेरा इंटरव्यू एक्सपीरियंस. Yeah, that's all. So if you like this video then please do like, comment, share and subscribe. And if you all have any doubt then please let me know in my comment section. और आप लोगों को किसी भी टॉपिक में अगर वीडियो चाहिए then please let me know in my comment section. I will try to make a video on that. And please go and check my community post. Comment on that also. Thank you. Bye bye. Take care and all the very best for your upcoming interviews.